लिपस्टिक का जाल बिछा देता हूँ, इसमें तो चूहिया फंस ही जाएगी। ओही माँ, इतना सारा लिपस्टिक, मेरा तो महीना भर का काम हो गया। अरे ये सीढ़ी कहाँ गया? अगर तुम्हें गेम खेलना है तो मेरे इस चैलेंज को पूरा करना पड़ेगा। सबसे पहले इस कील को एक हथौड़ी में अंदर करना है। मेरा कमाल देखो, ओम गीली गीली छू। लो, हो गया ये तुमने कैसे किया? आप दूसरा चैलेंज कपड़े धोने से मेरे हाथ दर्द दे रहे हैं, इसलिए तुम्हें एक वॉशिंग मशीन बनाना होगा। ठीक है, मैं अभी बनाती हूँ। अगर ये लोग वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो मैं इसे तुरंत बना दूंगी। सबसे पहले एक लकड़ी का बॉक्स बनाना होगा। अब इस बाल्टी में छेद करके मोटर से जोड़ देती हूँ। अब तुम वॉशिंग मशीन में कपड़े धोते रहो।